बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कूदने वाले खुशबूदार बैंगन। बैंगन आधा किलो, पुदीना आधी गड्ढी, पत्ते तोड़ लें। टमाटर 3 अदद स्लाइस कर लें। प्याज 1 अदद स्लाइस करें। सब्ज़ मिर्च मोटी 3 अदद लंबी काट कर बीज निकाल लें। नमक आधा टीस्पून या हस्बे ज़ायका। मिर्च पीसी हुई आधा टीस्पून या हस्बे ज़ायका। हल्दी आधा टीस्पून। घी या ऑयल 3 टेबलस्पून। तरकीब: तवे पर रखकर या ओवन में रखकर बेक कर लें। छिलका उतार लें और कांटे से मैश कर लें। पैन में घी या ऑयल डालकर इसमें स्लाइस प्याज डालकर नरम करें। फिर इसमें मैश किए हुए बैंगन डाल लें। और फिर इसमें नमक, हल्दी, मिर्च डालकर चम्मच से मिक्स करके और ऊपर टमाटर के स्लाइस डालें। दो मिनट के बाद इसमें सब्ज़ मिर्च और पुदीना डालें और 5 मिनट दम पर रखें। अब ये पुदीने वाले खुशबूदार बैंगन तैयार है। इसको चपाती या खुश्का चावलों के साथ खाएं और हमें दुआओं में याद रखें।